आजा मेरा शिवा, आजा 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 आजा। वज़न बहुत उठाया होगा ना, इतना वज़न नहीं उठा सकते। और चढ़ाई भी है, स्पीड भी नहीं लगा सकता। आराम आराम से आ जाए। माशाल्लाह। ज़बरदस्त बाइक, फोर्ड ट्रक जी, राकोट भी बोलते हैं इसको। और पाकिस्तानी देसी ट्रक है। जी है जी, कट कर ले, आगे चला जाए सुजुकी वाला।